Today I will discuss about radius of curvature. Any curved path, as road or any other curved path, any curved path have infinite small circular arcs. The radius of any small circular arc is known as radius of curvature. Suppose this is the path that is curved path. Any one point, how we can find radius of curvature? I choose this point. Suppose at this point we can find radius of curvature. So this is a small arc. This is a small arc. We complete this small arc in circular path. This is the circle and this is the center. So radius of that circular path, which is radius of curvature at that small circular arc, r. Suppose this car is moving with velocity v at topmost point, means that point A, at point A velocity of car is v. Hame isi point par radius of curvature find karna hai. तो सेंटीपेटल फोर्स आपको पता है, सेंटीपेटल फोर्स दैट इज नॉर्मल फोर्स डायरेक्टेड टुवर्ड सेंटर, एंड वी नो सेंटीपेटल फोर्स इक्वल टू एम वी स्क्वायर बाई आर. सेंटीपेटल फोर्स इक्वल टू मास इनटू नॉर्मल एक्सीलरेशन, एक्सीलरेशन डायरेक्टेड टुवर्ड सेंटर इक्वल टू एम वी स्क्वायर बाई आर. सो रेडियस ऑफ कर्वेचर आर इक्वल टू वी स्क्वायर अपॉन ए नॉर्मल. इट मीन्स वेलोसिटी स्क्वायर अपॉन perpendicular component of acceleration to the velocity. This is the radius of curvature. It is a very easy. I will give us example. Example, suppose a particle thrown with constant velocity, with velocity 10 meter per second from the top of any tower. Horizontal projection from the top of tower. So this will be path of particle, that is projectile path, that is a parabolic path. This is the curved path. A particle thrown with velocity 10 meter per second from some height as shown. Find radius of curvature after 1 second. This is the question. यहां से हमने top of tower से 10 meter per second horizontal throw किया और हमको आफ्टर 1 सेकेंड रेडियस ऑफ कर्वेचर फाइंड करना है. तो रेडियस ऑफ कर्वेचर फाइंड करने के लिए आपको उस पॉइंट पर वेलोसिटी मालूम होना चाहिए और एक्सीलरेशन मालूम होना चाहिए और उन दोनों के बिटवीन एंगल मालूम होना चाहिए. तो आफ्टर 1 सेकेंड, सपोज दिस इज द वेलोसिटी वी. आफ्टर 1 सेकेंड velocity equal to v. इस velocity को हम resolve करें, that is vx, that is vy. Here vx equal to 10 meter per second, that is constant. Horizontal velocity remains constant. After 1 second horizontal velocity must be equal to 10 meter per second. And vertical velocity we know depends upon time. In vertical motion, equation first of motion ui 0, vertical initial velocity ui is vertical initial velocity 0 minus g 10 after 1 second 1, that is minus 10 meter per second. This is vertical velocity after 1 second. This negative sign shows the direction of velocity after 1 second is downward. And angle
सपोज दिस एंगल इज थीटा, टेन थीटा इक्वल टू परपेंडिकुलर अपॉन बेस दैट इज वी वाई इक्वल टू 10/10 इक्वल टू 1, सो थीटा इक्वल टू 45 degree. आफ्टर 1 second प्रोजेक्टाइल मेक्स एन एंगल 45 degree विद हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल. वेलोसिटी ये कितनी आएगी? वेलोसिटी यहाँ हम निकाल लेते हैं, वी इक्वल टू अंडर रूट वी एक्स स्क्वायर प्लस वी वाई स्क्वायर, और ये कितना होगा 10 square plus 10 square, ये हो जाएगा 10√2. आफ्टर 1 second वेलोसिटी कितनी आ रही है? 10√2 मीटर पर सेकेंड. अब आपके पास देखो वेलोसिटी आ गई, और आपको पता है कि वर्टिकल डायरेक्शन में केवल एक्सीलरेशन है, दैट इज ए वाई जी, एक्सीलरेशन डायरेक्टेड डाउनवर्ड, ये वेलोसिटी आ गई. सो रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है? वी स्क्वायर अपॉन ए परपेंडिकुलर टू द वेलोसिटी. तो इस जी को हम रिजॉल्व करें इस वेलोसिटी के, ये थीटा 45 आया तो ये भी 45 होगा, ये कितना हो जाएगा जी कॉस 45, ये हो जाएगा, यहाँ वैल्यू पुट अप कर लो, वी स्क्वायर 10√2 का स्क्वायर अपॉन ए परपेंडिकुलर दैट इज जी कॉस 45, ये कितना हो जाएगा 200 अपॉन 10√2, सॉल्व इट दैट इज 20√2. दिस इज रेडियस ऑफ कर्वेचर. फिर समझ लो, हमें आफ्टर 1 second वेलोसिटी निकालना है, इस वेलोसिटी की डायरेक्शन निकालना है, इट्स डायरेक्शन विद वर्टिकल. ये आपका एंगल निकल आया, ये 45 तो ये भी 45, ये भी 45. सिंपल सा फार्मूला यूज करिए, आर इज इक्वल टू वी स्क्वायर अपॉन ए परपेंडिकुलर, वी की वैल्यू पुट अप कर लीजिएगा और ए परपेंडिकुलर कंपोनेंट सॉल्व कर लीजिएगा. दिस इज द रेडियस ऑफ कर्वेचर. नेक्स्ट एग्जाम्पल, सपोज अ पार्टिकल थ्रोन विद वेलोसिटी 20 मीटर पर सेकेंड एट एन एंगल 53. दिस इज द केस ऑफ प्रोजेक्टाइल मोशन. हमको रेडियस ऑफ कर्वेचर फाइंड करना है. फाइंड रेडियस ऑफ कर्वेचर एट टॉप मोस्ट पॉइंट एंड लैंडिंग पॉइंट. रेडियस ऑफ कर्वेचर एट टॉप मोस्ट पॉइंट, दिस इज द टॉप मोस्ट पॉइंट एंड लैंडिंग पॉइंट. टॉप मोस्ट पॉइंट पर अगर हमें फाइंड करना है तो टॉप मोस्ट पॉइंट पर वर्टिकल वेलोसिटी 0 होती है, सभी को पता है, एंड हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी रिमेंस कांस्टेंट, दैट इज 20 cos 53 4/5 16. सो हियर वी एक्स इक्वल टू वी इक्वल टू 16 मीटर पर सेकेंड एंड डायरेक्शन ऑफ एक्सीलरेशन वर्टिकली डाउनवर्ड. At टॉप मोस्ट पॉइंट वेलोसिटी एंड एक्सेलेशन बोथ आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर, दैट इज 90. सो एट टॉप मोस्ट पॉइंट आर इक्वल टू वी स्क्वायर अपॉन ए परपेंडिकुलर, वी स्क्वायर मीन्स 16 स्क्वायर अपॉन ए परपेंडिकुलर जी, दैट इज 10 to 5.6. एट टॉप मोस्ट पॉइंट दिस इज द रेडियस ऑफ कर्वेचर. एट लैंडिंग पॉइंट, एट लैंडिंग पॉइंट स्पीड, एट लैंडिंग पॉइंट एंड पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन स्पीड रिमेन सेम बट वेलोसिटी बिकम्स डिफरेंट. दिस इज 20 मीटर पर सेकेंड
दिस एंगल मस्ट बी 53, दिस इज जी, दिस इज जी. अब दिस इज द डायरेक्शन ऑफ एक्सीलरेशन एंड दिस इज द डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी. इस एक्सीलरेशन को रिजॉल्व कर लो, ये 37 तो ये आपका 53 हो जाएगा और ये कंपोनेंट होगा जी कॉस 53. सो एट लैंडिंग पॉइंट आर इक्वल टू वी स्क्वायर अपॉन ए परपेंडिकुलर, वी स्क्वायर 20 का स्क्वायर अपॉन ए परपेंडिकुलर जी कॉस 53, 400 अपॉन 3/5, 200/3, वेलोसिटी स्क्वायर अपॉन ए परपेंडिकुलर एट लैंडिंग पॉइंट. सो 20 का होल स्क्वायर अपॉन जी कॉस 53, वैल्यू पुट अप कर लीजिए, सॉल्व करिए. सो दिस इज एट टॉप मोस्ट पॉइंट एंड दिस इज एट लैंडिंग पॉइंट. अब इसी में आल्सो फाइंड रेडियस ऑफ कर्वेचर व्हेन पार्टिकल मेक्स एन एंगल 37 डिग्री विद हॉरिजॉन्टल. इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब ये पार्टिकल 37 डिग्री एंगल बनाएगा उस पॉइंट पर रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगी. सपोज दिस इज पॉइंट दिस इज वी व्हेन इट मेक्स एन एंगल 37. ये आपका एंगल 37 डिग्री है. इसी पॉइंट पर आपको रेडियस ऑफ कर्वेचर फाइंड करना है जब प्रोजेक्टाइल 37 डिग्री एंगल बना लेता है. तो सबसे पहले हम इस पॉइंट पर वेलोसिटी फाइंड करें. तो वेलोसिटी, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी, ये कितना हो जाएगा वी एक्स यानी वी कॉस 37 इक्वल टू 20 कॉस इक्वल टू 20 कॉस 53. तो ये मिलेगा v इक्वल टू 20 कॉस 53 3/5, 20 इंटू 3/5 इंटू 5/4 इक्वल टू 15. When it makes an angle 37 degree, velocity of particle will be 15 meter per second. तो velocity आ गई. अब आप ये देखिए कि ये आपकी velocity आ गई 15 और ये आपका g है और ये angle आपका 37 है. तो इसका आप perpendicular component लो, ये भी 37 हो जाएगा. This and this perpendicular, this and this perpendicular. So this will be 37 degree angle. This is g cos 37. So r equal to velocity square upon a perpendicular, velocity square 15 square upon a perpendicular g cos 37, that is 225/10 4/5 8 meter. When particle makes an angle 37 degree, then radius of curvature will be 225/8 meter. I have given 3-4 examples. I hope radius of curvature must be clear.